जिसे चाहो उससे कुछ मत चाहो। दुख का कारण कोई परेशानी नहीं है, दुख का कारण हमारी एक्सपेक्टेशंस होती है। दिक्कत ये नहीं है कि लोग परवाह नहीं कर रहे, परेशानी ये है, मुद्दा ये है कि हमें उम्मीद ही क्यों है कि भाई लोग परवाह करें। हम उम्मीद रखते हैं, उम्मीद टूटती है क्योंकि सबका अपना अपना जीने का तरीका है, सबकी अपनी अपनी सोच है। मुझे लगता है उम्मीदें लगाने का मतलब है अपने आप को दुख के एक कदम और नज़दीक लेके जाना।